अस्सलामुअलैकुम। हमारे पास स्विफ्ट आई है 2024 मॉडल। कस्टमर का मसला ये है, गाड़ी स्टार्ट हो रही है बंद हो रही है, गाड़ी स्टार्ट हो रही है बंद हो रही है। ये देखें, ये गाड़ी स्टार्ट हुई बंद हो गई, स्टार्ट हुई बंद हो गई। तो इसमें हम सबसे पहले तो स्कैनर लगा के चेक करते हैं। स्कैनर लगाते हैं, उसके बाद इसकी रिपोर्ट चेक करते हैं। हाँ चल जी, ये स्कैनर कनेक्ट किया है इसके अंदर, उठाओ। अच्छा, गाड़ी हमारी नो फोल्ड पे खड़ी हुई है, लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। ये देखें, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। चलते हैं हम आपको बाहर की तरफ लेके दिखाते हैं इसमें क्या मसला। सेल्फ मारो हल्का सा, ठीक है भी आ रहा। जी, गाड़ी में इशू ये निकला, गाड़ी ट्रैकर से ऑफ थी, इसके रिले में स्विच करंट अर्थ वगैरह सब आ रहा था। हमने इसको डायरेक्ट करके स्टार्ट करी तो स्टार्ट हो गई। अभी गाड़ी ट्रैकर से खुलवाई है, फिर इसकी फिटिंग वापसी सारी कंप्लीट कर दी है। गाड़ी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, गाड़ी हमारी स्टार्ट हो गई है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अगर आपने हमारा अभी तक के चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, ताकि आपके पास हर में आने वाली वीडियो मिल सके। अल्लाह हाफिज़।